الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم حضرات یہ ناچیز آپ کے سامنے کچھ دیر کے لیے حاضر ہوا کیونکہ جو باہر سے علماء کرام تشریف لائے ہیں آپ حضرات ان کے خصوصی بیانات کو سماعت فرمائیں ہم اور آپ تو قریب کے ہیں انشاءاللہ تعالی کبھی نہ کبھی ملاقات ہو جاتی ہے حضرات آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے آقا انعامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھ لیجیے بلند آواز سے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ علیہ وسلم حضرات ہم اور آپ بہت ہی خوش نصیب ہیں کہ ہم اور آپ جشن غوث المبارک کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں حضرات اسی کے متعلق آپ حضرات دیکھیے غوث اعظم کی شان کیا ہے شاعر اپنے شعر کے اندر بیان کرتا ہے دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بہت تو بہت دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے بس ان کا ایک نعرہ مصیبت کو ٹال دیتا ہے ہائے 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 کیا کہنے حق بس ان کا نعرہ مصیبت کو ٹال دیتا ہے میں قادری ہوں میرا پیر غوث اعظم ہے بے شک میں قادری ہوں میرا پیر غوث اعظم ہے جو ایک پل میں 12 سال کی ڈوبی کشتی نکال دیتا ہے بے شک سبحان اللہ بہت خوب اور شاعر کیا کہتا ہے اے غوث تیرا در کچھ ایسا نرالا ہے آپ اس اولیائے ولی کی محفل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جن کی شان اگر ارشاد فرماتے ہیں اگر میں پورب میں ہوں میرا چاہنے والا پچھم میں ہو اگر مصیبت کے وقت پکارے میں تو اس کی مدد ضرور کرتا ہم اور آپ ایسے ولی کی محفل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اے غوث تیرا در کچھ ایسا نرالا ہے اے غوث تیرا در کچھ ایسا نرالا ہے جہاں ولیوں نے جا کر اپنے دامن کو پسارا ہے جہاں ولیوں نے جا کر اپنے دامن کو پسارا ہے اور اے غوث ادھر دیکھو کیا حال ہمارا ہے اے غوث ادھر دیکھو کیا حال ہمارا ہے ٹوٹی ہوئی کشتی ہے دور کنارا ہے ٹوٹی ہوئی کشتی ہے دور کنارا ہے حضرات زیادہ ٹائم نہ لے کر بس کچھ باتیں آپ کے سامنے پیش کر کر میں اپنی جگہ کے اوپر چلا جاؤں اللہ تبارک و تعالی قرآن عظیم میں ارشاد فرماتا ہے خبردار بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ کوئی غم ہوتا ہے حضرات وہ تو اللہ کے ولی ہیں اگر عام انسان جس کے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو جائے اللہ کا ڈر پیدا کر لے انشاءاللہ تعالی اس سے دنیا کے اندر ہر چھوٹی بڑی چیزیں ڈرنے لگتی ہیں کیونکہ جس کے دل کے اندر خوف خدا جس کے دل کے اندر اللہ کا ڈر ہوتا ہے اسے دنیا کی ہر چیز ڈرا کرتی ہے وہ تو اللہ کے ولی ہیں حضرات محترم اللہ تعالی قرآن عظیم میں ارشاد فرماتا ہے یعنی خبردار بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے حضرات آج دنیا کے اندر آپ اپنی نگاہوں کو ڈالیں نگاہوں کو گھمائیں دیکھیں کہ ہر ایک چیز دوسرے چیز سے ڈرتی ہوئی نظر آ رہی ہے
अल्लाह के वलियों की वो जमात है जो दुनिया की छोटी बड़ी चीजों से नहीं डरा करती है, करती है सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरा करती है। आइए मैं बताना चाहता हूँ मेरे गौसे आदम की शान क्या है। मेरे गौसे यानी गौसे आदम ये कौन गौसे आदम है जो अगर मुर्दे के ठोकर मारते हैं तो मुर्दा जिंदा हो जाया करता है। हजरत महतरम अगर यानी मुर्गे की हड्डियां रखी होती हैं उनके ऊपर अपना हाथ को फेर देते हैं तो जिंदा मुर्गा बन जाया करता है। ये मेरे गौसे आदम की शान है। ब्रादरान इस्लाम मेरे गौसे आदम की शान देखिए। हजरत महतरम एक मर्तबा खुद सैयदना गौसे आदम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बाजार से गुजर रहे हैं, आपके जिस्म पाक के ऊपर कीमती लिबास है, कीमती जुब्बा है। चोर के दिल के अंदर ये चोर के दिल के अंदर पैदा होता है कि कैसे ही गौसे आदम के इस जुब्बे को चुरा लूं, इसको चुरा कर इसको बाजार के अंदर बेच कर कुछ कीमत मिल जाएगी, मुझको उससे कीमत हासिल कर लेता हो। अल्लाह अकबर। मेरे गौसे आदम आगे आगे चल रहे हैं, चोर पीछे पीछे चल रहा है। गौसे आदम अपने हजरे विलायत के अंदर दाखिल होते हैं, चोर भी अंदर दाखिल हो जाता है। गौसे आदम अपने चुप्पे को तो उतार कर रख देते हैं, अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाते हैं, अल्लाह की इबादत करने लगते हैं, अल्लाह की बंदगी में मशगूल हो जाते हैं। चोर को मौका मिलता है, चुप्पे को उठा लेता है और बगल में डगर दबाता है। गौसे आदम है, अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं। अब चोर दरवाजा तलाश कर रहा है कि कहीं से बाहर निकल जाऊं, लेकिन ऐसे वली की पारगाह में है। अगर वो चोर दरवाजा तलाश कर रहा था, अगर गौसे आदम उसके लिए विलायत का दरवाजा खोल रहे हैं। मेरे गौसे आदम की शान ये शान है कि अगर आपकी पारगाह में चोर आता है तो वली बन जाया करता है। अब वो चोर दरवाजा तलाश कर रहा है लेकिन उसको दरवाजा नहीं मिल रहा है कि हम बाहर कैसे जाएं। हजरात काफी देर तलाश करता है और तलाश करने के बाद यानी गौसे आजम तमाम जब इबादत से फारिग होते हैं और चोर कमरे के अंदर छुप जाता है, कुछ देर के बाद दरवाजे के ऊपर दस्तक होती है। आप इरशाद फरमाते हैं कौन है, बाहर से आवाज आती है मैं खिद्र हूँ। दरवाजा खोल दिया जाता है, हजरत खिद्र अंदर दाखिल होते हैं और आने के बाद कहते हैं गौसे आजम आज फला इलाके का अब्दाल का विसाल हो गया है, आज उसका इंतकाल हो गया है, मैं आपकी पारगाह में अब्दाल लेने आया हूँ। गौसे आजम इरशाद फरमाते हैं जाओ और कमरे के अंदर चले जाओ, फला कोने के अंदर जाओ, एक अब्दाल बैठा हुआ है उसको अपने साथ लेकर जाओ। हैं कमरे के अंदर दाखिल होते हैं, चोर के दिल के अंदर ये समझ जाता है कि अब हम पकड़े जाएंगे, हम जकड़े जाएंगे, अब हमें गिरफ्तार किया जाएगा, हमको सजा दी जाएगी। और यानी खिद्र जब कमरे के अंदर दाखिल होते हैं और कहते हैं अब्दाल मेरे साथ चल, तब चोर इतना सुनता है बोल पड़ता है कि मैं कोई अब्दाल नहीं हूँ, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, मैं कोई मुफ्ती नहीं हूँ, मैं तो एक चोर हूँ। चोर जो गौसे आजम की बारगाह में चोरी करने के लिए आया था। कहते हैं अभी तक चोर था, डाकू था, जो कुछ था, लेकिन गौसे आजम की सुबह से अब निकल यानी अब्दाल निकल गया है, अब तो अब्दाल हो गया है। क्या पता चला जब गौसे आजम की निगाहों ने एक मिनटों में एक चोर को वली बना दिया। जब गौसे आजम की निगाह के आलम है, मदीने के दास्तार की निगाह का आलम क्या होगा। कदा कर देते हैं शाहाने जमाना की झोली, मोहताज का जब यह आलम है तो मुख्तार का आलम क्या होगा। ये गौसे आजम की शान है। हजरत यानी आपकी बारगाह में चोर आया और आपने अपनी जुबान से उनकी जुबान से निकल गया या अब्दाल, तो वो अल्लाह का वली हो गया। तो हजरत हम और आप गुलाम गौस हैं, गौसे आदम के चाहने मानने वाले हैं, इस यानी जश्न के अंदर बैठे हुए हैं, गौसे आदम का जश्न सुन रहे हैं। लेकिन प्रार्थना ने इस्लाम तो गौसे आदम रज़ियल्लाहु तआला ने अपनी जिंदगी के अंदर किया है, उस यानी उसको अपनाओ। गौसे आदम ने अपने यानी अपनी हयात जिंदगी के अंदर आपने अल्लाह की इबादत को नहीं छोड़ा, अल्लाह की बंदगी से दूर नहीं हुए। तो हजरात हम और आपको
चाहिए। हम गौसे आजम के चाहने मानने वाले हैं, गौसे आजम की मोहब्बत में यहाँ तक आए हैं, तो गौसे आजम की मोहब्बत को अपनाओ और अपने सरों को सजदे में झुकाओ, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की बंदगी करो। ब्रदरान इस्लाम, बस एक और वाकया मैं पेश करना चाहता हूँ, उसके बाद में अपनी जगह पर बैठ जाऊंगा। दूसरी पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। हजरत, लोग कह दिया करते हैं कि एक वक्त में 50 जगह मिलाद होती है, हजारों जगह होती हैं। हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हर जगह तशरीफ ले जाते हैं, जाते कि नहीं बताइए। हमारा अकीदा है हर मोमिन के कब्र के अंदर हमारे यहाँ पर तशरीफ लाते हैं, लेकिन कुछ लोगों का अकीदा होता है कि हमारे नबी ना देखते हैं ना आते हैं। हजरात, में बताना चाहता हूँ, रमजान शरीफ का महीना है, गौसे आजम अफ्तार का वक्त होता है, उससे पहले एक मुरीद आया, कहने लगा हुजूर आपके दावत हम यानी आज अफ्तार हमारे घर पे करेंगे। दूसरा आया, तीसरा आया, यहाँ तक कि 70 मुरीद आपकी बारगाह में आए, आपने सबके दावत को कबूल कर लिया। एक ही इंसान है, यानी 70 जगह दावत है, तो हजरत कैसे जा सकता है? लेकिन ब्रदरान इस्लाम, जब अफ्तार का वक्त होता है, गौसे आजम हर घर तशरीफ ले जाते हैं। जब सुबह होती है, लोग जमा होते हैं, कोई कहता गौसे आजम हमारे घर में थे, कोई कहता गौसे आजम हमारे घर पे अफ्तार के वक्त थे। हजरत, बड़ा यानी उस वक्त बड़ा हंगामा हो जाता है कि एक ही इंसान है, 70 जगह कैसे जा सकता है? प्रार्थना इस्लाम, चलो चलो चलते हैं, खानका के अंदर चलते हैं, मालूम करते हैं कि गौसे आजम कल अफ्तार के वक्त कहाँ थे। हजरात, जब खानका में गए, खानका मालूम किया, तो बताया कि कल गौसे आजम तो खानका ही में मौजूद थे। हैरत वाली बात है कि नहीं? हजरात, फिर कहा चलो गौसे आजम की बारगाह में चलते हैं। गौसे आजम की बारगाह में जाने के बाद अर्ज कर लेंगे, हुजूर आप बता दीजिए कल यानी शाम को कल आपने अफ्तार किसके वहां किया था? तो हुजूर सैयदना गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सबको इकट्ठा करते हैं और एक पेड़ के पास ले जाते हैं, और ले जाने के बाद कहते हैं अपनी आंखों को बंद कर लो। सब आंखें बंद कर लेते हैं, उसके बाद कहते अपनी आंखों को खोलो और पेड़ की तरफ देखो। जब वो लोग पेड़ की तरफ देखते हैं, तो पेड़ की हर पत्ती के ऊपर गौसे आदम नजर आ रहे थे। क्या पता चला कि जब गौसे आदम एक ही वक्त में, एक ही टाइम में 70 मुरीदों के घर अफ्तार कर सकते हैं और अपनी खानका में भी मौजूद रह सकते हैं, तो हमारे आका मदीने से क्या हर महफिल के अंदर तशरीफ नहीं ला सकते? जरूर ला सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको गौसे आजम से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए, गौसे आजम का सदका अता फरमाए। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।